चुके हैं न्यू वीडियो में। और भाई आप लोगों को तो आइडिया होगा कि भाई किस बारे में ये वीडियो है। ऑफ कोर्स भाई रेडस्टर परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट। तो भाई काफ़ी वीडियोस में बोला था भाई 1K कराओ आ जाएगा। और भाई फाइनली आ गया। लेट हुआ है, सॉरी उसके लिए, बट हाँ भाई फाइनली आ गया। अभी ठीक हमारे सामने है भाई। तो भाई ये रहा एग्जॉस्ट। और भाई ये मेरे को 2 से 3 दिन बाद मिलने वाला था। आ गया, ये रहा भाई। अभी फिलहाल इस पर इंटरसेप्टर लिखा है, बट ये इंटरसेप्टर नहीं, कॉन्टिनेंटल का ही है। दोनों में सेम ही लगता है, अगर आप लोग को आइडिया होगा तो। भाई जैसे ही पूरा वो हिल है। तो अभी निकालते हैं उसको और फिर दिखाते हैं आप लोग को, अनबॉक्स करते हैं। ऑलरेडी हम लोग अनबॉक्स कर चुके हैं उसको। गाइज ये हम लोग को 2 से 3 दिन बाद मिलने वाला था, बट भाई समझ रहे हो अंदर से चुल मची रहती है भाई। चलो लेकर आते चलो। तो भाई कल गए और भाई डायरेक्ट गोडाउन से हम लोग उठा कर लेकर आए। भाई बहुत प्रॉब्लम हुआ। लिटरली हम लोग का 600 के आसपास जीटी में तेल जला था भाई। गोरखपुर गए, गोरखपुर से पड़ाना दौड़ते दौड़ते भाई हालत ख़राब हो गया था। तो आओ अनबॉक्स करते हैं और दिखाते हैं आप लोग को। कोई कह सकता है क्या कि भाई ये अनबॉक्स नहीं हुआ है। भाई एकदम अच्छे से इसको पैक वैक कर दिया। और भाई BMC एयर फिल्टर हम लोग ये भी इंस्टॉल करवा रहे हैं, क्योंकि भाई अगर आप लोग RRP लगवा रहे हो तो BMC भी लगवा लो भाई। आपकी गाड़ी की एवरेज जो बढ़ जाएगी। फाइनली अब भाई इसको बाय बाय करने का टाइम आ गया। तो भाई पहले BMC एयर फिल्टर खोलते हैं। ये भी ऑलरेडी भाई हम लोग ऑलरेडी खोल चुके हैं दोनों ही पैकेज, क्योंकि भाई हमें चेक करना था सही सामान आया कि नहीं। उसने बहुत गंदा इसको पटका था, हमारे आंखों के सामने इसको पटका था एकदम से। ये थोड़ा सा मैनुअल और स्टिकर्स आते हैं BMC एयर फिल्टर के साथ। जूम करके बताओ इधर, ये स्टिकर है और ये मैनुअल भाई। अभी इसको भी खोल के दिखाएंगे। और भाई बाकी एक एयर फिल्टर BMC एयर फिल्टर भाई। और भाई ये लाइफ टाइम आता है, हर बार चेंज नहीं करना पड़ता है, आप लोगों को पता ही होगा। चलो इन सबको साइड में करते हैं और बकवास मारते हैं। तैयार हो? तो भाई इसके ऊपर पॉलिथीन भी आता है, बट हम लोग पॉलिथीन निकाल दे। और भाई ये देख रहे हो थोड़ा थोड़ा रेड हो चुका है। हम लोग ने लगा के भी चेक कर नहीं आता। और भाई इसी के करम आते हैं। भाई साउंड तो अच्छा कर रहा था, बाकी अभी फिर से लगाते हैं भाई। कुछ पहले कुछ नहीं हुआ है, सब कुछ बोल जाऊँ। तो भाई निकालते इसको। और भाई ये रहा पावर एंड प्ले भाई। ये देखो भाई ये भाई फाइनली अब आवाज़ करेगा भाई। तो भाई हमें इसके साथ मिलता है 2 एग्जॉस्ट, जो ऑफ कोर्स भाई मिलना है 2 इसमें भी लगने हैं ना। और 2 हीट सील्ड। अरे भाई स्क्रैच आ जाएगा। और एक स्टिकर जो किसी काम का नहीं, लगाएंगे इसको यहीं लगा देंगे भाई यहाँ पे। और ये कीरिंग भाई ये भी उतना सही नहीं है, ध्यान देना चाहिए यार। रेडस्टर है, ध्यान दो, इसको सही करो पहले आप लोग। और भाई सुना हूँ इसका भी रिव्यू कुछ अच्छा नहीं है, बाद में बदल लेंगे, इसको भी एलन वाला कर लेंगे। बट अभी भाई फ़िलहाल इसको लगाते हैं और इसको निकालते हैं भाई। तो भाई टूल किट आ चुकी है बाहर, अब चलो निकालते हैं इसको। तो भाई चलो खोलते हैं और बताते हैं कैसे खुलता है ये। तो भाई ये वाला पार्ट बाहर आ चुका है और गरम है भाई, बहुत गरम है। तो भाई अपना एक मफलर आ चुका है। और भाई ये सेम चीज़ और रेडस्टर में भी लगेगा। और भाई ये इस साइड का उस साइड लगेगा और ये उस साइड का इस साइड लगेगा। तो अभी लगाते हैं, फिर आप लोगों को बताते हैं कैसे। भाई पहले दिखा देते हैं आप लोगों को कैसे लगेगा वो। दोनों मफलर बाहर आ चुका है, दोनों स्टॉक एग्जॉस्ट। और भाई अगर आप लोग को मफलर का आवाज़ सुनना है तो पीछे वीडियो है मेरे चैनल पर, जाकर सुन लो। यहाँ पे आइकन में आ रहा होगा वीडियो का लिंक, या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर वो आवाज़ सुन लो। फुल मफलर पे चला रखा है भाई। तो अभी RP को लगाते हैं भाई फाइनली। अब थोड़ा आवाज़ करेगी, अब GT भगाने में मजा आएगा भाई। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। RP लगाने से पहले ये भाई फिल्टर के लिए भी इसको पहले खोल के निकालते हैं। और भाई इसको भी बता देते हैं कैसे निकलता है। पहले सीट खुलेगा फिर वो खुलेगा। चलो भाई पहले इसको लगाते हैं, फिर RRP लगाएंगे। पहले इसको खींचो और सीट निकालो, इसको खींचें सीट निकालो। तो भाई सीट आ चुकी है बाहर अपनी अनुज। और भाई देखो आप लोग को ये वाला एलन की से खोलना पड़ता है। सबसे छोटा वाला एलन की लगता है ये वाला, इधर गया ये, इससे आपको ये वाला नट खोलना है। तो भाई ये वाला नट आ चुका है बाहर और अब ये आराम से निकल जाएगा। बस एक नट खुलता है, बाकी अपने आप बाहर आ जाएगा। इसको यहाँ से पकड़ खींचो और फिर यहाँ से नीचे से आएगा और फिर ऊपर से आ जाएगा। आ गया भाई बाहर। और इधर रहा फिल्टर, नीचे फिल्टर। अब भाई पहले 3 मिनट खोलते हैं
तो भाई मेन कवर आ चुका है बाहर और ये रहा भाई स्टॉक फिल्टर। तो भाई ये पेपर फिल्टर आता है और भाई इस पर मैं एक अलग से पूरा वीडियो बना दूंगा, इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज, भाई PMC सही है या फिर ये सही है। ये सही है भाई ऑफ कोर्स तो उसके लिए आपको दूसरा वीडियो मिल जाएगा, पहले ये लगा लेते हैं। भाई ये फिटिंग में थोड़ा दिक्कत देता है बट हाँ चला जाता है, थोड़ा टेढ़ा करके लगाना चला जाएगा और भाई आराम से, वरना अगर ये ख़राब हुआ ना तो फिर दिक्कत हो जाएगा। लग चुका है भाई और वापस इसका कैप लगा देते हैं सेम जैसे निकाला था भाई। भाई ये एयर फिल्टर जा चुका है, अभी वापस से अब RRP लगाते हैं भाई। मेन तो यही है भाई, बस पहले नॉर्मल से एग्जॉस्ट फंसा लेना और इसको बाहर ही अभी उस साइड वाला लेना और इसमें लगा के चेक करना ये फिट बैठ रहा है कि नहीं। यहाँ पे लगाना और इसको देखो भाई परफेक्टली फिट बैठ गया है यहाँ पर। देखो ये दोनों, ये इस साइड वाला यहीं पर है बट ये अपोजिट साइड का है। तो इसमें देखना अगर फिट बैठ जाएगा तो फिट बैठा कर कस देना भाई, बस हो गया, इतना ही देखना है बस। एक यही हार्ड सीन है इसमें, बाकी सब सही है भाई। भाई इनके साथ जो ये नट बोल्ट है, ये बड़ा वाला जो नट बोल्ट है वो यहाँ नीचे यहाँ पे कस यहाँ आ जाएगा भाई, और उसके बाद ये ऊपर वाला फिट इस पे ऐसे। बाकी ये जो दो छोटे वाले हैं, दो छोटे वाले ऊपर इस पे जाएंगे और बड़े वाला एक यहाँ पे, तो फिट करते हैं भाई। भाई ये हीट शील्ड का सही फिट नहीं आ रहा है, यहाँ से थोड़ा सा टेढ़ा लग रहा है, देख रहे हो, मतलब ये थोड़ा ऐसे बैंड में होता तो बहुत सही लगता है बट कोई ना, ठीक है भाई। एक साइड का हो गया, अब दूसरे साइड का कसते हैं, फिर DB किलर और विदाउट DB किलर दोनों आवाज़ सुनाते हैं। अभी फिलहाल इसमें DB किलर लगे हुए हैं बट बस भाई 2 मिनट का काम और एक यही बच गया था स्टिकर, सोच रहा है इसको यहीं पे लगा देने के लिए, इसका आइडिया था यहाँ पे लगाने के लिए, तो इसको यहाँ पे लगाते हैं भाई। तो भाई फाइनली लग गया और भाई दिखाते हैं इसका टोटल लुक कैसा है। देखो भाई साहब अब थोड़ी सेक्सी लग रही है भाई गाड़ी, अपनी सही लग रही है अब। तो अभी DB किलर के साथ आपको आवाज़ सुनाते हैं। अनुज भाई स्टार्ट करो भाई। पहले रैप नहीं करेंगे, पहले इसको आइडल पे छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए, क्योंकि इसके ECU को समझने में थोड़ा टाइम लगता है। तो भाई ऑन करके इसको स्टार्ट करके छोड़ देते हैं कुछ टाइम के लिए। स्टार्ट करो। हाँ नॉर्मल भाई स्टॉक साउंड, कुछ नहीं, नॉर्मल स्टॉक साउंड है क्योंकि DB किलर लगा हुआ है। तो अभी आइडल पे छोड़ते हैं कुछ टाइम और फिर रैप करते हैं भाई। तो भाई आइडल पे स्टार्ट हो चुकी थी और भाई 10 मिनट तक हो ही गया है, आइडल पे ऐसे छोड़ दिया गया था। और भाई वैसे भी कल तो हुई ही थी तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तो अभी स्टार्ट करो अनुज। थोड़ा रेप, ये भाई पटाखे छोड़ रहे भाई। अभी DB किलर के साथ रुक के DB किलर के साथ पटाखे छोड़िए। आओ थोड़ा पास से आवाज़ सुनाते हैं। क्या ही पटाखे मार रही है बे। अभी DB किलर निकालते हैं और भाई DB किलर निकाल के आप लोग को आवाज़ सुनाते हैं। अपने आप निकलता है DB किलर इसमें से। भाई दोनों नट आ चुके हैं बाहर, अभी DB किलर निकालते हैं भाई। लाओ अनुज भाई निकालो DB किलर। हाँ लेट्स, अभी देखना भाई क्या ही बाहर की तरफ फेंकेगा ये भाई। पास से सुनो भाई, पास से सुनाते हैं। बस भाई बस बहुत तेज आवाज़ कर रहा है। अभी इसको लेके चलते हैं भाई, छोटा सा मोटो व्लॉग शूट करते हैं और आप लोग को फुल सुनाते हैं भाई कैसा आवाज़ आने वाला है। ये मोटो व्लॉग के सेटअप पर आ चुके हैं और भाई अभी दिखाते हैं भाई मोटो व्लॉग सेटअप पर आपको कैसा साउंड आने वाला है। DB किलर हम लोग निकाल चुके हैं, निकाल के घर पे रख देते हैं। स्टार्ट करते हैं भाई। ओ भाई देखो कुछ ऐसा साउंड आने वाला है और थोड़ा रैप करके सुनाते हैं आपको। देखो भाई साउंड का आपको आइडिया लग गया होगा कैसा साउंड कर रही है। अभी आते हैं भाई मोटो व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अनुज बैठ जाओ, चलो। ओ भाई देखो भाई कुछ ऐसा साउंड आने वाला है। लेट्स गो भाई। ओ नहीं भाई, एनिमल्स के सामने नहीं, कोई दिक्कत नहीं, इन्हें थोड़ी परेशान करेंगे अपने मौज मस्ती के लिए भाई। बस इसका एक फ़ायदा है, जब भी पुलिस या एनिमल्स दिखे फुल क्लच दबाओ और निकल जाओ। लेट्स गो, भगाते अभी। भाई सब रिएक्शन देख रहे हो बंदों के। घूर कर देख रहे हैं भाई। यहाँ पे थोड़ा बहुत भगाते हैं भाई, सीधा रोड है और लेट्स गो। भाई साहब इसे ना साउंड कहते हैं यार, ओपी साउंड यार।
भाई पटाखे, जो पटाखे ये छोड़ रही है, नहीं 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 नहीं, आ जाओ पटाखे सुनाते हैं इसको। डाउन सीट पर पटाखे सुनना भाई अभी। भाई पटाखे यार, भाई ऑसम, भाई ऑसम पटाखे हैं। ये रहा अपना गांव। और भाई मेरे को पक्का पता है गांव में साउंड जा रहा होगा, बहुत तेज साउंड कर रही है भाई। भाई कल रात को चलाए थे भाई, लाजवाब भाई। फर्स्ट इंप्रेशन इसका बहुत सही था। और भाई इस टाइम भी तो भाई ओपी भाई। ओ भाई बंदों के कान फटने वाले हैं भाई, कान कान कान। भाई वापस से गांव में चलते हैं भाई। ये देखो सामने अंकल आ गए भाई पहले ही कि कौन आ रहा। बच्चों के रिएक्शन देखो गाइस। अंकल भी लाइक हट जा। भाई साहब पूरा गांव सुनने आज। मेरे मामा का क्या हुआ? तो भाई अभी आ चुके हैं अपने मामा को वहाँ, और भाई अभी यहाँ से निकलते हैं। मैं सोच रहा हूँ इसको डीबी किलर के बिना ही चलाऊँ, बट हाँ वो आगे की बात है, आगे देखेंगे उसमें डीबी किलर रखना है या नहीं रखना है। तो आप लोग बताओ डीबी किलर रखना है नहीं, अगर रखना है तो नीचे कमेंट डाउन कर दो, और नहीं रखना है तो उसको बता दो भाई, नीचे कमेंट डाउन करो डीबी किलर रखे या विदाउट डीबी किलर। बाकी साउंड तो बहुत खतरनाक चलती है। अभी चलते हैं वापस अपने घर और मोटो व्लॉग करते हुए चलेंगे भाई। और भाई मैं सुना हूँ कि एयर फिल्टर और मतलब BMC एयर फिल्टर और रेड स्टार एग्जॉस्ट लगाने के बाद एवरेज बढ़ जाते हैं। और देखते हैं भाई, उसके लिए भी एक दूसरा वीडियो शूट कर लेंगे कि भाई एवरेज बढ़ा है कि नहीं। ओ भाई क्या आवाज दे रहे भाई, कसम से जो पटाखे खींच रहे सारे बंदे मुड़ मुड़ देख रहे हैं यार। सेफ चलेंगे। ओ क्या क्या गाड़ी चला रहे हो भाई साहब आप? भाई पटाखे भाई अप शिफ्ट करने में क्या ही पटाखे छोड़ रही है। ये डाउन शिफ्ट के पटाखे नहीं आया क्योंकि भाई काफी स्लो हो गए थे। मारम ना एक के फट में लगवा लहू फेंके तो भाई ठीक सामने DM का ऑफिस है और इधर DM आवास है भाई। चलो आप लोग को दिखाता हूँ, मतलब DM जहाँ बैठते हैं हमारे वहाँ के, वो रहा भाई DM का ऑफिस, वो रहा। उधर और दिक्कत होगा। बच्चों का आवाज़ सुनना है भाई लोग को, बट मैं सुना नहीं सकता हूँ क्योंकि यहाँ DM है, और DM अगर एक बार आदेश दिया तो फिर मेरा काम ख़त्म भाई। मेरा घर यहीं पर है ना, तो उससे दिक्कत है। ये है भाई DM आवास, यहीं DM का घर है, मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम यहीं रहते हैं वो। तो यहाँ से निकलो तो आराम से नॉर्मल क्लच दबाओ या फिर गियर ऊपर करो, लो RPM पे चलते रहो भाई, ज़्यादा साउंड नहीं है। अगर आप लोग बिना डीबी किलर को, और डीबी किलर के साथ हो तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी देखो सामने पुलिस चौकी है। फुल क्लच, कोई दिक्कत नहीं। देखो भाई ये रहा पुलिस चौकी, फुल क्लच के साथ। भाई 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 प्लीज़ आप लोग बीच में मत आओ, यहाँ रैप करूँगा तो फिर दिक्कत होगा। लो भाई पुलिस चौकी के बगल से निकल गए, कोई दिक्कत नहीं है। ओ भाई साउंड कर रही है, गियर उठाओ। तो भाई बस यही था इस वाले व्लॉग में, और अगर आपको ये वाला व्लॉग अच्छा लगा हो तो भाई लाइक करके शेयर कर देना, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगले किस मजेदार व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज। राइड सेफ, राइड लिमिटलेस भाई। ये मैंने ध्यान दिया, ये किसका नाम लिखा है? सक्षम विश्वकर्मा। अरे ये तो अपने सब्सक्राइबर हैं यार, तो सक्षम विश्वकर्मा भाई, लव यू सो मच। इनका रिक्वेस्ट था एक बार शाउट आउट के लिए, तो बिग शाउट आउट टू यू भाई।